शहीद मीनार मैदान में टीएमसी माइनॉरिटी सेल ने मनाया संघाती दिवस। 6 दिसंबर को कोलकाता के शहीद मीनार मैदान में टीएमसी माइनॉरिटी सेल की ओर से बाबरी मस्जिद की शहादत को याद करते हुए संघाती दिवस का पालन किया गया। इस मौके पर टीएमसी अल्पसंख्यक सेल के नेताओं ने कहा कि ममता बनर्जी समाज के हर वर्ग का विकास चाहती है। यही कारण है कि 2011 के बाद से आप देख लीजिए कि बंगाल में अल्पसंख्यकों की स्थिति में कितना सुधार आया है। वहीं दूसरी ओर बीजेपी पार्टी हमेशा एक धर्म विशेष के लोगों के खिलाफ हमेशा से बोलती रहती है। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता टीएमसी एमएलए और टीएमसी माइनॉरिटी सेल के चेयरमैन मुशर्रफ हुसैन ने की। उनके अलावा इस मीटिंग में सभी धर्म गुरुओं ने भाग लिया और एकता और संप्रीति का संदेश दिया। তারিখে সংহতি দিবস আমাদের প্রদেশ তৃণমূল কংগ্রেসের নেতৃত্বে সংখ্যালঘু তৃণমূল কংগ্রেস এটা করে থাকে, এবছর উদযাপিত হচ্ছে। এবার শহীদ মিনারে বড় মাপের এই সভা অনুষ্ঠিত হলো, বিরাট সফল সভা অনুষ্ঠিত হলো। 50,000 লোক চারদিক দিয়ে বিভিন্ন জেলা থেকে আজকে এসেছিল সবাই। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের নির্দেশনায় আমাদের সাধারণ সম্পাদক অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়, আমাদের বক্সিদা অরুণদা ববিদা সকলের পরামর্শে আজকে সভা সফল অনুষ্ঠিত হলো এবং এখানে একটা শান্তি সম্প্রীতি সৌহার্দ্য সৌভ্রাতৃত্বর বার্তা এখানে দেওয়া হলো যে আগামীতে যে এই সাম্প্রদায়িকতার পৃষ্ঠপোষক বিজেপি পার্টি যারা ধর্মীয় বিভাজন করে বেড়াচ্ছে তাদেরকে যোগ্য জবাব দিতে আমরা সবাই ঐক্যবদ্ধ আছি। আর ঐক্যবদ্ধভাবে আমরা প্রতিহত করলে এই বিজেপি পশ্চিমবঙ্গে টিকতে পারবে না, আমরা গণতান্ত্রিকভাবে এদের সঙ্গে প্রতিহত বা মোকাবিলা রাজপথে করব। কিন্তু দেখা যাচ্ছে আমরা রাজনৈতিক কর্মী লড়াই সংগ্রামে থাকি, আমরা এর থেকেও বড় আন্দোলন হার্ডলাইনের আন্দোলন আমরা করতে চলেছি আগামীতে। শুধু এটা ছত্রিশগড় আর রাজস্থান নির্বাচন নিয়ে না, আমাদের কর্মসূচি মহাকর্মসূচি দলীয় নেতৃত্বরা সর্বোচ্চ নেতৃত্বরা যা দিবে সেটা আমরা করতে থাকবো, তারই একটি অঙ্গ হিসাবে আজকে অনুষ্ঠিত। উনি আমাদের নেত্রীর সঙ্গে এক জায়গায় গেছেন, উনি অনুষ্ঠানে গেছেন, সফরে গেছেন, নাহলে উনি নিশ্চয়ই থাকতেন। ওনার বার্তা মূল্যবান পরামর্শ দিয়ে এই অনুষ্ঠান, উনি আগামী রাষ্ট্রনায়কের রচয়িতা বিরাট ভূমিকা গ্রহণ করবেন। বিজেপিকে মানুষ প্রত্যাখ্যান করে যে অস্তিত্ব বিলুপ্তর পথে, বাংলায় যেমন বিজেপি মাইক্রোস্কোপিক দলে পরিণত হয়েছে, এই দলের অস্তিত্ব আর নেই। মডার্ন রামভক্ত, শুনেন, এরা কিছু করতে পারবে না। মডার্ন রামভক্ত ঢুঙ্গি সাধু বাবা সেই যে এরা পরাজিত হবে, এদের অস্তিত্ব বিলুপ্তর পথে, বা ইন্ডিয়া জোট শক্তিশালী হলে এরা কেউ টিকতে পারবে না। সাম্প্রতিক নির্বাচন হিসাব দেখেন, সবাই যদি বিরোধী জোট এক হয়ে জিততো তো বিজেপি একটাও ক্ষমতা রাজ্যে আসতো। আমি আমাদের নেত্রীর শূন্য নির্দেশনা যেভাবে নির্দেশ দেবো দলের গঠনতন্ত্র অনুযায়ী আমরা লড়াই মিটিং মিছিল রাজপথে লড়াই সংগ্রামে থাকবো, বিজেপিকে একবার উৎখাত করে আমরা কালা দিবস আজ উসি কা প্রোগ্রাম থা মাইনরিটি কা তরফ সে। और देखें आप लोग 50,000 लोग से ऊपर यहाँ जमायत हुई है और हम लोग 2024 का तैयारी इसी प्रोग्राम के बाद से चालू कर दिया है। क्या अभी जो इलेक्शन हुआ है जिसमें कई राज्यों में बीजेपी जीत है, क्या लगता है कि फिर देखिए अभी हम लोग बंगाल के बारे में सोच रहे हैं। बंगाल हम लोग का 2024 में आगे से अच्छा रिजल्ट करेगी और हमारे दीदी, उसके बाद हम लोग 2024 में दीदी को हम लोग प्राइम मिनिस्टर बनाने का हम लोग सोच रहे हैं। समाज टीएमसी के साथ था इसलिए कब इससे अच्छा सुकून और इत्मीनान बख्श हुकूमत पूरे हिंदुस्तान में नहीं है। और माइनॉरिटी हमेशा इतने दिनों से मगरब बंगाल में ममता बनर्जी के साथ, चीफ मिनिस्टर के साथ हैं, माँ माटी मानुष के सरकार हैं के साथ हैं। इस बार भी हम लोग भरपूर तरीके से मेहनत करेंगे और आवाम के पास जाएंगे और काम की बुनियाद पर, ममता बनर्जी ने जो हमारे चीफ मिनिस्टर ने काम किया उसके बुनियाद पर, लोकल एमएलए ने जो काम किया उसके बुनियाद पर, एमपी ने जो काम किया उसके बुनियाद पर हम लोग पब्लिक से आवाम के पास जा करके वोट मांगेंगे। और इस बार 42 सीट में से कम 40 से 42 सीट हम लोग उनसे, उनके पास जो 18 सीट बीजेपी फिर का पार्टियों ने जो एक मौका के तहत और पैसे लालच दे करके जो उन्होंने झूठ बोल करके जो उन्होंने हासिल किया वो तमाम सीटें हम लोग वापस ले लेंगे और 42 सीट पर हम तमाम लोग वोट देंगे। और माइनॉरिटी तो भरपूर तरीके से वोट देगी इसलिए कि माइनॉरिटी के लिए पूरे हिंदुस्तान में ममता बनर्जी जैसी लीडर न कोई है और न कोई अभी पहले था न अभी तक कोई है।
देख लिया, ये जो भीड़ जो उमड़ी थी वो अपने आप में एक जवाब है आप लोगों का कि आज सबसे पहले तो मैं 6 दिसंबर है आज चुकी, 31वां साल हो गया है बाबरी मस्जिद के शहादत को। तो जितने भी लोग हैं मैं बस यही कहूंगी, जितने लोगों ने अपने घर वालों को गवाया है, जितने लोगों की शहादत हुई थी बाबरी मस्जिद के साथ साथ लोगों की भी शहादत हुई थी, उन सबको मेरा श्रद्धांजलि है। उन सबको मैं मेरे तरफ से जो है मैं जितने भी तृणमूल कांग्रेस के जितने भी कर्मी हैं हमारे लीडर्स हैं उनके तरफ से मैं उनको श्रद्धांजलि देती हूँ। और लेकिन हमारा 6 दिसंबर को पैगाम देने का बस यही मतलब है, संगति दिवस के नाम पे हम इसको, हम नफरत दिवस नहीं मनाते, हम संगति दिवस, हम यूनाइटेड इंडिया, हम इंटीग्रिटी का नाम देते हैं, ताकि यहाँ से सिर्फ एक ही मैसेज जाए कि इतिहास को रिपीट नहीं किया जाएगा, इतिहास को दोहराया नहीं जाएगा, लेकिन इतिहास को भुलाया भी नहीं जाएगा। जिस तरीके से आरएसएस और भाजपा ने इस देश में बंटवारा किया, इस देश में खून बहाया, वो गोधरा कांड हो, वो बाबरी मस्जिद शहादत के वक्त जो कुछ भी हो, तो उसको हम एक ही मैसेज देकर याद करना चाहते हैं कि यहाँ से यूनाइटेड इंडिया का पैगाम हम देते हैं। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, यहाँ मंच पर आपने देखा कि यहाँ पॉलिटिकल से ज़्यादा आपके जो हमारे धर्म गुरु थे वो किसी भी धर्म को बिलोंग करते हों, हमारे यहाँ पे पंडित भी थे, यहाँ पर क्रिश्चियन कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे थे, यहाँ फादर थे, यहाँ पर बुद्ध सिख ईसाई हर धर्म के लोग थे। और मैसेज सिर्फ एक ही हमें देना था कि जाइए बंगाल मॉडल को फॉलो कीजिए, बंगाल में जिस तरीके से लोग जो है दुर्गा पूजा भी मनाते हैं, ईद भी मनाते हैं, दिवाली भी मनाते हैं, बैसाखी भी मनाते हैं, बुद्ध पूर्णिमा भी मनाते हैं, और ये हर धर्म के लोग जो है उसमें मिलजुल कर मनाते, जैसे हमारी नेत्री हमारी ममता बनर्जी कहती हैं कि धर्मो जार जार उत्सव शोभार, तो हमने देखा और ये हर वक्त होता है। तो यही पैगाम हम यहाँ से देना चाहते हैं कि आप लोग धर्म की राजनीति करना छोड़ दीजिए, आप लोग बंगाल से सीखिए कि किस तरीके से हिंदू मुसलमान एक साथ एक ही मंच पर भी रहते हैं और हर जगह रहते हैं, और इसी पैगाम को हम आज यहाँ से दे रहे हैं।